नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है मयूर और आज इस वीडियो में यहाँ पे मैं क्या बताने वाला हूँ। वैसे तो यहाँ पे आपने थंबनेल और टाइटल में पढ़ ही लिया है, बट फिर भी जिसे नहीं पता उनके लिए यहाँ पे मैं थोड़ा शॉर्ट में समझा देता हूँ। जैसे ही आप यहाँ पे आप मतलब न्यू मीटिंग ज्वाइन करते हो और वहाँ पे आवाज़ ही नहीं आता है, आप ज्वाइन हो रहे हो, आपका इंटरनेट कनेक्शन भी पूरा सही चल रहा है और फिर भी यहाँ पे आवाज़ नहीं आ रहा है और फिर आप सोचते हो यार मेरे से तो हो ही नहीं रहा है। फिर आप यूट्यूब पे सर्च करते हो और आपको ये वीडियो मिल जाता है और आपका ये सॉल्यूशन भी सॉल्व हो जाएगा। ये मैं गारंटी देता हूँ। तो इस वीडियो देखने के बाद में यहाँ पे ये जो भी प्रॉब्लम है आपका ये सॉल्व होने वाला है। तो चलिए यहाँ पे मैं फटाफट बता देता हूँ, बट यहाँ पे बताने से पहले कुछ यहाँ पे ऐसे भी हमें सेटिंग मतलब यहाँ पे जो ये स्टेप्स है वो यहाँ पे हमें फॉलो करना पड़ता है। तो चलिए यहाँ पे मैं जो भी वो स्टेप्स थे, इम्पोर्टेंट स्टेप जो मैंने फॉलो किए और ये जो मुझे प्रॉब्लम हुआ वो आपको प्रॉब्लम ना हो, तो वो जो भी स्टेप्स थे वो यहाँ पे इस वीडियो में यहाँ पे मैं बता देता हूँ। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे आपको प्ले स्टोर पे चले जाना है। प्ले स्टोर पे यहाँ पे जूम पर और देख लीजिए तो यहाँ पे कुछ अपडेट तो नहीं आया है, बिकॉज बहुत बार ऐसे होता है यहाँ पे अपडेट आया होता है और इसे हम अपडेट नहीं करते हैं, तो यहाँ पे ये हमें प्रॉब्लम देखने मिल जाता है। तो आप देख लीजिए तो यहाँ पे कुछ अपडेट तो नहीं आया है और समझो अपडेट आया है तो एक बार आप इसे अपडेट भी ज़रूर कर लीजिए। अपडेट से ये होता है कि यहाँ पे जूम वाले कुछ भी अदर बर्ड्स होते हैं, मतलब यहाँ पे कुछ भी प्रॉब्लम होते हैं तो वहाँ पे फिक्स हो जाते हैं। तो एक बार आप इसे अपडेट भी ज़रूर कर दीजिए। अपडेट होने के बाद में मैं चलिए यहाँ पे लाइव प्रूफ बता देता हूँ, यहाँ पे ओपन कर देता हूँ और मैं ये वाले फ़ोन से यहाँ पे मीटिंग तो क्रिएट कर देता हूँ और फटाफट उसमें ज्वाइन हो जाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने ज्वाइन कर दिया है, सब यहाँ पे इनवाइट भी भेज दिया है और यहाँ पे ये वाले फ़ोन में नोटिफिकेशन भी आ गया है। तो चलिए यहाँ पे मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाले फ़ोन में आ रहा है, तो यहाँ पे मैं एडमिट कर देता हूँ और यहाँ पे ये कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो बैकग्राउंड में ये चल रहा है प्रॉपर, ये कनेक्टिंग बता रहा है और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरह का ये हमें इंटरफेस देखने मिल जाता है। अभी आप बोलोगे यार यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे म्यूट ऑन है, मतलब यहाँ पे जो भी मैं बोल रहा हूँ वो यहाँ पे ऑन है, बट फिर भी यहाँ पे आवाज़ नहीं आ रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे म्यूट नहीं है ये, फिर भी इस फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है। और अगर मैं इसकी वॉल्यूम बताऊँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये फुल है। यहाँ पे तीनों वॉल्यूम बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो ये भी वॉल्यूम फुल है। और अगर आपको वॉल्यूम चेक करना है तो फुल है या नहीं, तो यहाँ पे आप सेटिंग में चले जाइए। सेटिंग में जाने के बाद में यहाँ पे आप चले जाइए साउंड एंड वाइब्रेशन में, और यहाँ पे आप देख सकते हो ये मीडिया वॉल्यूम, और यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम से ही हमें लेना देना है। तो अगर यहाँ पे आपका मीडिया वॉल्यूम जो भी रहेगा वो अगर मतलब कम है तो यहाँ पे आप उसे फुल कर दीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हो ये मेरा फुल है। तो चलिए यहाँ पे मैं फटाफट बता देता हूँ। अभी भी यहाँ पे आवाज़ नहीं आ रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी यहाँ पे मैं इस फ़ोन में बता रहा हूँ वो यहाँ पे इस फ़ोन में सुनाई नहीं दे रहा है। और समझो मैं इसमें बोलना चाहता हूँ, यहाँ पे मैं जूम पे चली जाता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे न्यू कुछ ऐसा ज्वाइन ऑडियो का ऑप्शन आ रहा है। तो अगर आपके भी फ़ोन में जब भी आप यहाँ पे मीटिंग ज्वाइन करते हो तो यहाँ पे कुछ ऐसा ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे ज्वाइन ऑडियो पर टैप कीजिए और यहाँ पे बस आप टैप कीजिए तो ऑल ओवर नेटवर्क में। जैसे ही इसे मैं टैप करूँगा यहाँ पे वो वाले फ़ोन में जो भी है वो यहाँ पे इसमें आवाज़ सुनाई दे रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो अभी मैं बोलता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने लाइव प्रूफ बता दिया है। जो भी मैं बता रहा था वो यहाँ पे 3 बार रिपीट हो रहा था इसमें और जो मैं बोल रहा हूँ वो, तो यही फीचर था। तो मैंने सोचा क्यों ना ये यहाँ पे मैं आपको बता दूँ। और समझो आपको कुछ बोलना है तो यहाँ पे अनम्यूट, हेलो हेलो, तो बहुत ही इजी ये सॉल्यूशन था। तो मैंने सोचा क्यों ना ये मैं आपको बता दूँ। तो फ्रेंड्स अगर आपको कुछ भी नहीं समझता है तो यहाँ पे आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो और वही सारे बेसिक फीचर थे। और समझो अगर आपको यहाँ पे जूम में कुछ समझ में नहीं आता है तो यहाँ पे आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो चलिए आज इस वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।